नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। दोस्तों, कई सारे लोगों को रोटी पर घी लगाकर खाना बहुत पसंद आता है। कई सारे लोगों को बिना घी के रोटी खाना पसंद नहीं होता। परंतु दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप रोटी पर घी लगाकर खाएंगे तो इससे आपको कौन कौन से खास फायदे होने वाले हैं। अगर आप रोज़ाना रोटी पर घी लगाकर खाएंगे तो इससे आपको कभी भी पेट दर्द की समस्या नहीं होगी। रोटी में घी लगाकर खाने से जिन व्यक्तियों का वज़न नहीं बढ़ पा रहा है, उनका वज़न बहुत अधिक तेज़ी से बढ़ने लगता है और साथ ही साथ शरीर में ताकत भी आ जाती है। रोटी में रोज़ाना घी लगाकर खाने से हमारी हड्डियां मजबूत होती हैं और साथ ही साथ बाल झड़ने की समस्या भी समाप्त होती है। इसीलिए दोस्तों, रोज़ाना रोटी में घी लगाकर अवश्य खाएं। इससे आपका बहुत सारे फायदे मिलेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको यह जानकारी पसंद आती है तो कृपया इस जानकारी को अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें, ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। यदि आप इस जानकारी को फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी शेयर करते हैं तो लोग इस जानकारी से अवगत हो सकते हैं। यदि आप किसी समस्या के बारे में या कोई जानकारी हम तक शेयर करना चाहते हैं तो अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।